So, bache, after finishing the discussion on the infectious agents that we did yesterday, that is, what are the various microbes which are involved, the five categories of the microorganisms that we have studied along with the examples. Now, there is a set of questions at page number 182, that is activity 13.5. If you have your books with you, you can open out that page. We have also revised for the means of spread, right, the next topic. And then I'll be considering the questions. First of all, the activity at page number 182, that is 13.5 activity, right? Activity at page number 13.5. So this is find out how many of you in your class had cold, cough, or fever recently. For this, you have to raise your hands. I'll be counting the hands. How many of you had cold, cough, or fever recently in this month of January, say? Okay. Recently in the month of January, how many of you suffered with cough, cold, fever recently? Very trustworthily, beta, please give your answer. Only 8 children suffered out of 56. That is good. 9. What about others? 10, 11, 12, 13. Okay. Raise your hands. Those who suffered with the cough, cold, and fever in the month of January. Recently means, say, in the month of January. Okay, 21. Total till now, 21 hand raises out of 56. Okay, approximately 40-45% ho gaya. Theek hai? Right. Put down your hands. Lower down your hands. Then, how long did the illness last? Those who raise their hands, Laksh, Jared, how long your illness last? Anji, Laksh. Don't want to speak. Shivansh. Unmute yourself. I'm 1 month. For 1 month? Okay. Yes, ma'am. Okay. And Ramani, 2-3 days. Laksh saying for 2-3 days. Okay. Ramani, ma'am, 4 days. Okay. And Dia? Ma'am, 5 to 7 days. Almost a week. Hiren? Ma'am, 3 to 4 days. 3 to 4 days. So approximately you people are speaking about 5 to 6 days. And approximate is 5 days. Right? Okay. And Shivansh was the person who has suffered for 1 month. Okay. Let us see the next questions. How many of you took antibiotics? Ask your parents if you had antibiotics in your medicines. Yes. How many of you took antibiotics? Out of those who I have asked for how many days you people have been staying for the infection, with the infection, you please tell. Anji, Ramneek, you took the antibiotics? Yes, ma'am. And with antibiotics, you suffered for 4 days, right? Yes, ma'am. Okay. Eva? Yes, ma'am. How many days you were ill? Ma'am, 2 to 3 days. 2 to 3 days with antibiotics? Yes, ma'am. Is there anyone, all you please put down your hands, is there anyone who has not taken the antibiotics but was ill? Bimar tha, theek hai, lekin antibiotics nahi liya. ठीक है हाँ जी लक्ष्य जयरथ आपने मुझे बोला था 4 to 5 days है ना लक्ष्य नो मैम हाउ मेनी डेज यू सेड देन 3 to 4 days 3 to 4 days विद एंटीबायोटिक्स और विदाउट एंटीबायोटिक्स विदाउट एंटीबायोटिक्स ओके दिया हांडा हाँ जी दिया हाउ मेनी डेज विदाउट एंटीबायोटिक्स मैम 5 to 6 और वीक without antibiotics. Without antibiotics, it was 6 to 7 days. Okay. And Shivansh has suffered for 1 month and he has not taken any antibiotic. Shivansh? मैंने पहले 14 days कुछ लिया ही नहीं था. फिर मैंने 15th day पे RT-PCR test करवाया, पर वो negative आया तो मैंने medication शुरू कर दी. अच्छा, okay. मतलब after 14 days of infection you started with. 14 days, yes, you were suffering, ma'am. Without the medicines only you were suffering. Okay. Yes, sir. हमें तो ठीक हो जाएगा ठंडी है पर फिर जब धीरे-धीरे lower back वाले symptom आए तब मैं डर गया कि omicron ना हो पर unfortunately वो negative आया.
अनफॉर्चुनेटली नहीं, अच्छी किस्मत है कि अच्छा सा नेगेटिव नहीं मैम, आना चाहिए था, ये थोड़ी है 2.5 साल से एक वायरस चल रहा है, अभी तक हुआ ही नहीं। ओहो इतना अच्छा। मतलब वो हो गया अनकॉमन। अच्छा चलो कोई नहीं, ओके पुट डाउन योर हैंड्स ऑल ऑफ यू। ओके नाउ द क्वेश्चन वाज हाउ मेनी ऑफ यू टुक एंटीबायोटिक्स एंड यू पीपल वर रेजिंग योर हैंड एंड नियरली 9 to 10 पीपल रोज देयर हैंड फॉर सेइंग दे टुक द एंटीबायोटिक्स। आउट ऑफ 21 पीपल 9 to 10 people they took antibiotics. Okay, how long were those who took antibiotics and how long were those who didn't take antibiotics were it? हम लोगों ने दोनों consider कर लिए। For those like Laksh Jairak, he said he has not taken the antibiotics but he was ill for nearly 3 to 4 days. ठीक है। Similarly, Diya, she was saying she was not having any antibiotics throughout the period of her illness and she suffered for 6 to 7 days, right? And Ramneek, she said nearly 2 to 3 days with the antibiotics. Okay, so antibiotics ke saath inhone bola 2 to 3 days. Is there a difference between these two groups? Yes. Is there any difference between these two groups? I have just concluded out for you a few of the students jinka main yaad rakh pai, to maine unka conclusion bana liya hai. Haan ji, is there a difference bataiye between these two groups who have taken the antibiotics and who those have not taken the antibiotics? Anji Lavina, is there any difference and what is that difference if there is? Yes ma'am, the duration of the infection is there. Yes, that difference. Is the duration. Very nice. With the antibiotics, the duration is less or more? Yes, Shivansh? Ma'am, less. Less. And Ramneek, you were also having the antibiotics. With the antibiotics, the duration is less or more? Ma'am, less. Less. And is there anyone who says with the antibiotics, the duration is more? Ma'am, I had antibiotics on the first day and I suffered from serious temperature. Actually, I was 2 degrees. I was at 102. So I have to stop antibiotics at that time. Basically, I think when you had taken it on the very onset of the disease or the symptoms. Yes, ma'am. Very on the first day, I just took it and then at 102 degrees. That is what I'm saying. You must have taken it on your own. You have not consulted the physician. Oh, no, ma'am. I've taken, my mother has gave it to me. That is the thing, na? Beta, aapke family ne hi aapko consider kar diya ki ye wali medicine le lo, hai na? That is at your home treatments you were giving. You know, kind of home treatment. Yes, ma'am. But when you go to the physicians, na, that is what they look for. Right, we look for the symptoms. Consider kiya tha na? We look for the symptoms, the physician looks for the signs. Basically, jo hamari actual requirement hai, jis bhi antibiotic ki honi chahiye, jitni dosage ki honi chahiye, sabse badi baat, wo hame ek physician hi bata sakte, ek doctor bata sakte, hame khud nahi pata. Theek hai, ab ek simple si main medicine ki baat kar rahi hun. For those who might be knowing something about the COVID and the COVID sufferers, maybe aapke gharon mein hopefully na hi hua ho koi. But otherwise, if there is one type of a medicine which is given to the patient and that is one tablet at a day. Okay, for a day, you have to take one tablet. If you take the two tablets, then the adverse effects are happening for that. Okay, for these medicines which were provided during this COVID period only. So, ek medicine, ek alag alag unka na, ek chart bana ke dete. This medicine you have to take 3 times. This medicine you will not be taking it more than 1 time. ठीक है, बी सीरियस अबाउट इट, इट शुड नॉट बी नेवर एट एनी केसेस, इट शुड नॉट बी टेकन मोर देन वंस। तो ये चीजें क्यों हैं? दैट इज बिकॉज ऑफ द इन्फेक्शन, द लेवल ऑफ इन्फेक्शन, द लेवल ऑफ द साइंस वी आर प्रोवाइडिंग, दैट इज एज अ पेशेंट व्हाट आवर बॉडी इज गिविंग, एंड दैट कैन ओनली बी डायग्नोस्ड बाय अ गुड फिजिशियन और अ गुड डॉक्टर। ओके शिवांश, आई विल कम टू योर केस, बट अदरवाइज दिस इज एंटीबायोटिक्स में क्या होता है, ये जो एंटीबायोटिक्स भी दी जाती है ना, दे आर द जनरल एंटीबायोटिक्स वी आर टेकिंग। एक सबसे कॉमन सी हमारे को एंटीबायोटिक मिलती है GP100, आई थिंक आप लोगों ने भी बहुत खाई होगी। तो नॉर्मल सा भी कुछ भी कोल्ड होता है तो वो GP दे जाती है। बट अदरवाइज डू दीज एंटीबायोटिक्स रियली हैव एनी एक्शन ऑन द वायरसेस और द वायरल डिजीजेस? एक्चुअली व्हाट हैपेंस इज, जो वायरस हैं दे आर हैविंग देयर ओन टाइम स्पैन विद इन द बॉडी। ठीक है, अपना टाइम स्पैन है। अब आपको एक और चीज मैं समझाऊंगी, ये कोविड की ही इतनी सारी कंडीशंस चल रही हैं। कोविड के केस में ही एक, मतलब समवेयर आई हैव रेड अबाउट और स्टडीड अबाउट दिस पर्टिकुलर आर्टिकल, व्हाट द आर्टिकल वाज सेइंग इज एक्चुअली दैट वाज नॉट नोन टू द पीपल, मतलब बहुत ज्यादा पॉपुलराइज नहीं किया उसको लोगों के बीच में, बट देयर वॉज
I have heard to one of the YouTube channels for on those days, within those days, what the doctors were saying in that basically, जो सेकेंड वेव था उनमें उन्होंने बोला कि दिस इज लास्टिंग फॉर नियरली 14 डेज की हम आइसोलेशन करते हैं, है ना, अगर किसी पर्सन को हो जाता है. दिस इज अप्रोक्सीमेटली फ्रॉम 5th to 9th डे द मैक्सिमम पॉसिबल फीचर्स दे आर एट इट्स पीक. ठीक है, 5th day to 9th day, उससे पहले दवाई लेने का, उसके बाद दवाई लेने का फर्क इतना नहीं पड़ेगा जितना इसमें आपको ट्रीटमेंट देने का फर्क पड़ेगा. ठीक है, कहने का मतलब क्या है कि डिजीज जो है वो स्टार्टिंग में हम लोग को लगता है इट्स ओके ओके सिम्टम्स, वी आर गेटिंग द सिम्टम्स बट वी आर ओके, हमें तो कुछ हुआ ही नहीं है, है ना, हम तो बड़े आसान से आराम से चल रहे हैं, फिर रहे हैं, सारा कुछ हो रहा है, फिजिकली सोशली मेंटली फिट हैं हम लोग, हमें कुछ प्रॉब्लम नहीं. दैट इज फॉर दीज डेज. बट द पर्सन हु इज हैंडल्ड बाय द डॉक्टर ड्यूरिंग दिस फेज दैट विल सर्वाइव, वो बंदा बच जाएगा. वो बंदे को सेकेंड वेव में क्योंकि बहुत नुकसान हुए बिकॉज ऑफ द ऑक्सीजन डेफिशिएंसी, आपने सुना था ना ऑक्सीजन सिलेंडर्स नहीं मिल रहे, आप लोगों ने न्यूज सुनी होंगी, पेशेंट्स दे आर सफरिंग जस्ट बिकॉज उनको ऑक्सीजन की अवेलेबिलिटी नहीं हो रही, ऑक्सीजन इतनी लैगिंग हो रही. वो जो इन्फेक्शन ऑक्सीजन लेवल कम कर रही थी, वो इन्फेक्शन का मैक्सिमम जो है एक एक इफेक्ट आ रहा था, वो इस पीरियड में आ रहा था, मैक्सिमम इफेक्ट इस पीरियड में आ रहा था. और जिस फिजिशियन ने, जिस भी बंदे ने, जिस पेशेंट ने अपनी बेस्ट ट्रीटमेंट इन टाइम्स में लगा ली 5th to 9th day ऑफ द साइकिल, मींस उसके बाद इसका जो ग्राफ है वो डिक्लाइनेशन में चला जाएगा फॉर श्योर. ठीक है, 5th से 9th day तक अगर तो वो पकड़ा गया वो बंदा, मींस अगर उसको अच्छी सी एक डोजेज देनी शुरू कर दी, एक अच्छी सी ट्रीटमेंट देनी शुरू कर दी, तो ये बंदा जो है वो सर्वाइव करेगा बिकॉज इसमें इसका डिक्लाइनेशन ग्राफ श्योर है विद इन दिस पीरियड. लेकिन अब कई बार क्या होता है बिकॉज ऑफ द पैनिक जो पीपल सफर किए हैं, ठीक है, जिन लोगों ने ये ऑक्सीजन सिलेंडर्स वगैरह वाली कंप्लेंट्स की, ऑक्सीजन नहीं मिला, है ना, वो सारी चीजें, ऑक्सीमीटर्स लगाओ, पता नहीं क्या क्या आ रहा था उन दिनों में, इट वॉज रियली वेरी टेरिबल टाइप्स, है ना. तो जिन लोगों ने ये सफर किया, ठीक है, उन लोगों की कंडीशन में दे माइट हैव मिस्ड आउट 5th, 6th day, 7th day, दे माइट हैव मिस्ड आउट, है ना. जब तक ट्रीटमेंट लेनी शुरू की तब तक ऑलरेडी देर हो चुकी थी, इस टाइम पीरियड में इन्फेक्शन पीक पे था, इन्फेक्शन बढ़ चुका था, और उसके बाद ये ग्राफ सिर्फ ऊपर जाएगा, नीचे नहीं आएगा. वहां पे डैमेज हुआ है, वहां डैमेज हुआ है. एंड दिस वॉज वन ऑफ द आर्टिकल्स विच आई वॉज, वेन आई वॉज सर्चिंग आई वॉज लाइक, मैंने बहुत सारी चीजें पढ़ी, बहुत बहुत सारी चीजें इसके ऊपर, सेकेंड वेव में तो बहुत सारा कुछ पढ़ा मैंने, बट दिस वॉज रियली हेल्पफुल, है ना. तो ड्यूरिंग दिस पीरियड द पर्सन वॉज सपोज टू बी वेरी मच अलर्ट, वेरी मच अलर्ट, एंड देन द डिक्लाइनेशन इज फॉर श्योर. The declination of this disease is for sure. Why I'm telling you, this is a case of the COVID-19. For any of the viruses, say your common cold virus, always the graph of the virus that goes like this. Okay. And it is the 5th to 7th day the peak happens. As Diya was saying, you know, Diya ne to bahut technical answer diya tha. So might be she is having this idea in her mind that she suffered without antibiotics for 5 to 7 days. It is the peak time of the viruses to happen. That is, aap antibiotic lo ya na lo, kyunki antibiotics ka virus ke upar to koi farak nahi hota, bahut minimal farak hota hai, bahut minimum hota hai ki at least baki jo microorganisms hai wo attack nahi kar payenge. ठीक है, बैक्टीरियल इन्फेक्शंस नहीं साथ हो जाएंगी, अगर दोनों इकट्ठी हो गई तो बहुत ज्यादा डैमेज हो सकता है बॉडी में. उन चीजों को रोकने के लिए एंटीबायोटिक्स दे दिए जाते हैं. कुछ हद तक जो हमारे अंदर बाकी जो ग्रोथ्स ऑफ द माइक्रो ऑर्गेनिजम्स है उनको डाउन कर दिया जाता है एंड वी फील रिलीव्ड. ठीक है, अदरवाइज दलजीत जस्ट वेट फॉर अ मिनट, अदरवाइज एवरी वायरस, एवरी कॉमन कोल्ड वायरस दैट गोज फॉर द 5 to 7 days, आप दवाई लो या ना लो, अप्रोक्सीमेट 5th day तक आपकी इन्फेक्शन जाएगी. क्यों? क्योंकि वायरसेस ने अपने आप ही 5th day के बाद डिक्लाइन करने लग जाना. 5th to 7th day डिपेंडिंग अपॉन कितने सिवियर सिम्टम्स थे आपके, उसके बेसिस पे ये अपने आप ही डिक्लाइनेशन में चले जाए. आपने नहीं दवाई ली, कॉमन कोल्ड हुआ है, ओके, धरणी नोज यू आर हैविंग, यू शुड टेक द स्टीम. इट इज बेटर टू नॉट टू टेक द दिस मेडिसिन फॉर आफ्टर एवरी डिजीज. सम सिंपल सी डिजीज के पीछे भी हर बार मेडिसिन लेने की जरूरत नहीं होती. इट इज ऑलवेज you can say recommended for you people specially because you are under the growth and under the development.
यू आर इन द एडोलेसेंट फेज, यू आर इन द डेवलपमेंटल साइकिल, है ना। उसमें क्या होता है कि अगर हम छोटा सा भी, अगर छोटी सी भी दर्द हो रही है, पेट दर्द हो रही है, ठीक है, हेडेक हुआ, छोटा छोटी सी भी चीजें हो रही हैं, तो वी आर टेकिंग द मेडिसिन, आर बॉडी विल बी जस्ट यूज टू द एक्सटर्नल केमिकल्स, द पेन्स विल ओनली बी रिलीव्ड वेन वी विल बी गेटिंग द एक्सटर्नल केमिकल्स। दीज मेडिसिन विल ऑल्सो एक्ट एज ड्रग्स वन टाइम एट इन योर बॉडी, ड्रग की तरह एक्ट करने लग जाएंगे अगर आप बहुत ज्यादा फ्रीक्वेंटली मेडिसिन लेते हो। और होगा क्या, हमारी बॉडी उतनी ही टूटती जाती है अंदर से, मतलब वीक होती रहती है। एंड बाय द एज, जब हम मेजोरिटी एज पे पहुंच जाएंगे, 50 प्लस हो जाएंगे, जब वाकई में हमें दवाइयां लेनी पड़ेंगी, उस टाइम पे हमारी ये दवाइयां काम ही नहीं करेंगी। हमारे सेल्स इतने डिटेरियोरेट हो चुके होंगे कि वो आगे मतलब वो उनको रिस्पॉन्सिबल आंसर्स, मतलब रिस्पॉन्स नहीं जनरेट कर पाए, ठीक है। सो दैट इज ऑल्सो अ फैक्ट, दिस इज फॉर द वायरसेस। हाँ जी दिलजी। मैम एज कॉमन कोल्ड इज अ वायरस, पर एंटीबायोटिक्स एक दो दिन लेने के बाद वो कॉमन कोल्ड मतलब बंद होना शुरू हो जाता है और रनिंग नोज भी स्टॉप हो जाती है, फिर वो तो वायरस है, फिर एंटीबायोटिक्स बुक में लिखा कि वायरस पर काम नहीं करती। तो मैं बता रही हूँ बेटा, ये मैंने भी आपको ये बताया ना कि वायरसेस के साथ एंटीबायोटिक्स का कोई रिलेशन नहीं। एंटीबायोटिक्स हमें दूसरे बैक्टीरियल इन्फेक्शन या दूसरे माइक्रोबियल ग्रोथ से रोकता है, हमें थोड़ा बहुत रिलीव होना शुरू हो जाता है, पर पूरी तरह से कोल्ड नहीं खत्म होगा। अगर आपने सपोजिंग, मैं आपको सिर्फ एग्जांपल दे रही हूँ, आपको कोल्ड हुआ आज, सपोज किसी को कोल्ड हुआ आज, आज ही हमने एंटीबायोटिक्स 3 टाइम खा ली या 2 टाइम खा ली, वैसे खानी नहीं चाहिए एंटीबायोटिक्स, तो बहुत ज्यादा लेते भी नहीं है, ठीक है, हमने खा ली जस्ट टू गेट रेड ऑफ इट, मतलब मुझे कोल्ड नहीं पसंद है और मैं सिर दर्द नहीं झेल सकता, मैंने फटाफट से क्या है दवाई खा ली, आज खाई कल खाई 2 दिन में मैं बिल्कुल ठीक हूँ। बट उसके बाद क्या होगा, ये आपने सिर्फ स्नब किया है उसको, 1 हफ्ता निकलने दो, 5 दिन निकलने दो, वापस फिर से कोल्ड हो जाएगी, वापस फिर से वही सिम्टम्स आपको अटैक करेंगे, बिकॉज वी हैव नॉट गॉट द फुल ट्रीटमेंट, वी हैव नॉट स्टॉप्ड द फुल ग्रोथ ऑफ द वायरसेस, वी हैव नॉट किल्ड द वायरसेस, व्हाट वी हैव डन इज वी हैव जस्ट स्नब्ड देयर एक्टिविटी बाय टेकिंग मोर ऑफ द केमिकल्स विद इन अवर बॉडी, ठीक है। तो ये भी प्रॉब्लम आती है, एक से दूसरा कोल्ड फटाफट से होता है, मतलब आफ्टर अ वीक पक्का से हो जाएगा, एक बार फिर से कोल्ड होता है तो पक्का से हो जाएगा, ठीक है। तो ऐसे के लिए एंटीबायोटिक्स वायरसेस के अगेंस्ट नहीं काम करती हैं, वो क्यों नहीं करती हैं, वी विल बी डिस्कसिंग टुमारो, ठीक है, विद सम ऑफ द एग्जांपल्स ऑफ द एंटीबायोटिक्स, यू बी रेडी विद इट एंड एंड फॉर द टॉपिक्स, ठीक है। सो थैंक यू सो मच, एनी क्वेश्चन फॉर द एनीवन?